thanks all our supporters, Ministry of HRD, Ministry of Culture, Ministry of Tourism, Ministry of Youth Affairs and Sports. We also thank Bajaj Electricals, SRF Foundation, Takshila, Air India, Indian Oil, Pioneer, Nalco, Iker, and Dainik Jagran for their support in all our endeavors. And I would like to share a message with you. We all know that the whole world is going through a terrible time with the COVID-19 virus. This is something that we have not seen for over 100 years. And we do not know when there will be an effective cure for this. So we are all having to live lives very differently than we have in the past. This disease is particularly dangerous for elderly people, and we have to remain completely isolated in our homes. And not only the elderly, but I think precautions have to be taken by everybody not to gather in large groups and not to gather without all the precautions that are necessary. So it's become virtually impossible to actually enjoy some of the things that we used to in the past, such as music. We are in self-isolation, and obviously isolation puts a lot of stress on many of us. And the best thing that we can do is to listen to good music, because that is one thing that reduces stress in us. This has been proven that good music, if you listen to it, it reduces stress. And that's what we have time for today. So Spic McKay has taken a great initiative to present to the whole world artists who are happy to present their music, well-known artists, not so well-known artists. Everyone is ready to help out the general population in making available their music. So I feel very proud to be associated with Spic McKay and the effort that they are making to ensure that we are given this opportunity of listening to music. And music is a form of yoga. It's a form of meditation. I myself play the sitar, and I know how much just not satisfaction that I get, but how much peace I get and how much serenity there is in the house when I am playing my sitar, and I'm just an amateur. So it's I think a great initiative of Spic McKay to have worked on this initiative and on this project, and to bring to you various forms of music. Please do take the opportunity of listening to them and enjoying the music. I wish all of you good health and hope that we will come with a cure sooner than later, and that we will be able to once again gather together and
in real life be able to listen to music and all the other things that we enjoy doing. Thank you very much. नमस्कार, स्पिक में के परंपरा श्रृंखला की आज की शाम से जुड़े सभी दर्शकों का मैं हार्दिक स्वागत करती हूँ. The conception of the idea of Parampara series is a result of Spikmakee's constant effort to bridge the gap between the rasikas and the art form. In this series, we are trying to connect the young patrons of art with the torchbearers of our centuries-old art heritage. Today, we have the pleasure of having among us Pandita Tripti Mukherjee ji, who is one of the most devoted disciples of Sangeet Martan Guru Shri Pandit Jasraj ji. Namaskar Tripti ji. Now, I would like to call upon Sumedha Vashisht to tell us a bit about the artistic journey of Pandita Tripti Mukherjee ji. Sumedha. A torch bearer of the Mevati Gharana, Tripti Mukherjee ji is a devoted disciple of Padma Vibhushan honored Sangeet Martan Pandit Jasraj ji. Pandita Tripti Mukherjee ji was born in Kolkata, India, to Shri Rajat Mukherjee and Shri Indira Mukherjee. She started training in Indian classical music since the age of 4. She received her initial training from Srimati Bharati Kar Chaudhary, Sri Sunil Das, Pandit Prasoon Banerjee, and Vidushi Sipra Bose. She met Pandit Jasraj ji in 1976 and soon moved after to the Mumbai for further tareef. This was the beginning of her lifelong dedication to her guru and the Mevati Gharana. Tripti ji is the blessed and divine voice, and her style is a seamless blend of somber and rich elements. Tripti ji's voice renditions are characterized by delicate, defined, and intricate qualities, with a tremendous depth in the power and conviction of her delivery. This balance is Tripti ji's unique forte. Her prominent honors and awards include Pandit Jasraj Gaurav Puraskar, Lalit Kala Sangeet Ratna, Pandita honored by the University of Karnataka, Amir Khan Memorial Award, and Yuganta Patrika Award. She has also received the Outstanding Women Award by Indian American Forum, US Congress, US House of Representatives, and New York Senate. She had the great classical vocal artist perform in the White House in the year of 2007. For her services in the field of music, Tripti ji was declared the recipient of prestigious Padma Shri Award in 2015 by the Honorable President of India. In 1995, fulfilling the vision set by Pandit Jasraj ji and declaring her services as Guru Dakshina, she became the founding director of Pandit Jasraj Institute of Music Research. Pandit Jasraj has said her Tripti's dedication and her art and Guru Bhakti is unparalleled. I feel extremely fortunate to have her as my disciple. Tripti ma'am, you are a true inspiration not only to young musicians, but also to all of us young students. And we are extremely honored to have you here with us today.
सुमेरा जय हो, नमस्कार। मैं सबसे पहले स्पीक मैके को उनके सारे जितने सब वॉलंटियर्स जितने लोग इसमें काम कर रहे हैं, इस सीरीज़ को आगे लेके जा रहे हैं, इस सीरीज़ के सफलता के लिए रिस्पॉन्सिबल है, सबको मैं बधाई देती हूँ, सबको मैं जय हो कह रही हूँ, थैंक्स कहती हूँ। मैं स्पेशली राव रोहित सिंह जी, जो मेरे रोहित भाई हैं, उनको मैं थैंक्स कहूँगी मुझे कंसिडर करने के लिए, मेरा नाम सजेस्ट करने के लिए। आज का मेरा पहला परफॉर्मेंस है ऑनलाइन इस तरह, तो मैं ऑब्वियसली इसको मेरे गुरुजी को डेडिकेट करूँगी। और एक बात है कि नेक्स्ट संडे गुरु पूर्णिमा है, तो मैं बिल्कुल आज ये कॉन्सर्ट के ज़रिए, ये जो भी मैं आज गाऊंगी उसके ज़रिए मैं गुरु पूर्णिमा मनाना चाहूंगी। सो आज का मेरा सारा जो भी मैं गाऊंगी सब गुरु के प्रेज में है और उनके लिए है। आई होप सब लोग जो भी देख रहे हैं, जो भी हैं, सब लोग इस कोरोना के समय में सब ठीक है, सब अपना ध्यान रखना प्लीज़, और हम भी यहाँ पर ठीक हैं। चरण कमल बंधु
Sa Maria,
My word,
Sa
बहुत धन्यवाद तृप्ति जी आज हमारे साथ यहाँ उपस्थित होने के लिए। अच्छा समय खत्म हो गया, मैं एक लास्ट जी जी बिल्कुल बिल्कुल जी अब जी बिल्कुल
बहुत बहुत धन्यवाद दीप्ति जी. थैंक यू फॉर ग्रेसिंग दिस इवनिंग विद योर सोलफुल वॉइस. आवर स्टूडेंट्स हियर हैव बीन वेटिंग पेशेंटली टू आस्क यू देयर क्वेश्चंस. सो शैल वी मूव ऑन विद द क्वेश्चन सेशन? हाँ जी बिल्कुल. थैंक यू मैम. सो सबसे पहले मैं बुलाऊंगी सौपर्णिका को. सौपर्णिका गुड इवनिंग मैम. माय नेम इज सौपर्णिका फ्रॉम बाल भारती पब्लिक स्कूल नोएडा. We are really obliged to have you here. My question to you is, the definition or relevance of music is different for everyone. So ma'am, what is music in your point of view? Thank you ma'am. तो मैं हिंदी में बोलूंगी. Definition of music बहुत बड़ा सब्जेक्ट है. एक छोटे से कुछ शब्द में कुछ लाइनों में ये नहीं बता समझाना मुश्किल है. मेरे लिए क्या है, मेरे लिए ये सब कुछ ईश्वर को प्राप्ति करने का उपाय है. मैं एक सुर भी लगाती हूँ और कुछ भी गाती हूँ, वो मुझे सीधा वहाँ तक जोड़ता है, ऊपर वाले से जोड़ता है, मेरे आराध्य मेरी देवी माँ माता रानी से जोड़ता है. मेरे लिए म्यूजिक वही रास्ता है. थैंक यू मैम. थैंक यू वेरी मच. नेक्स्ट आई वुड लाइक टू कॉल सुहानी. मुझे सुनाई नहीं दे रहा है. थैंक यू मैम. थैंक यू वेरी मच सुहानी. कैन वी गो नाउ सुहानी? गुड इवनिंग मैम. For being a day, my question to you is, how often do you think of guru in shaping a student interest and talent in the field of the music? Ma'am, I'll repeat the question for you. The question she wants to ask is, how important do you think is the role of a guru in shaping a student's interest and talent in the field of music? सिर्फ म्यूजिक ही क्यों, कोई भी विद्या कुछ भी सीखने जाओ, पढ़ाई करने जाओ, गुरु का रोल बहुत इम्पोर्टेंट है. आपको पूरी तरह गुरु पे विश्वास होनी चाहिए, समर्पण होनी चाहिए और आंखें बंद करके उन पे उनके रास्ते पे चलना चाहिए. तब आप जो सीखना चाहते हो वो जरा भी समझ आएगी. गुरु का रोल ही सब है, उन्हीं के आशीर्वाद, माता पिता और गुरु, बेसिकली ये तीनों के आशीर्वाद से ही कुछ भी विद्यार्जन किया जा सकता है. नेक्स्ट वी हैव साविक दे. साविक Good evening, ma'am. I'm Sovik Dey of Birla Vidya Niketan, New Delhi. Ma'am, we are honored to have you here with us. I have a question for you, ma'am. What was your experience with Pandit Jasraj Ji as his senior disciple? Thank you, ma'am. Mere Guruji hai Pandit Sangeet Mahatan Pandit Jasraj Ji. Unke saath sirf मैं बहुत 1976 से मैं उनके साथ हूँ. मैं ये नहीं कहूँगी कि सिर्फ म्यूज़िक का ही तालीम लिया है, मैंने शिक्षा ली है उनसे, पूरी ज़िंदगी को उन्होंने बनाया मैं आज जो भी हूँ. हाँ ज़रूर
मेरे माता पिता का संस्कार अपब्रिंगिंग वो तो है ही, वो तो था ही, तो ही तो मुझे ये समझ आई। मुझे गुरुजी ने मेरी लाइफ को, आज मैं जो भी हूँ, जो भी कुछ समझ में आता है मुझे, सब उनकी बदौलत है। उन्होंने एक छोटे छोटे बिंदु से, मुहूर्त से, एवरी मोमेंट उन्होंने शेप अप किया है। हम नॉट ओनली मी, उनके सारे डिसाइपल्स उनको पूरी जिंदगी का शिक्षा की शिक्षा देते हैं। थैंक यू मैम। यही है। नेक्स्ट वी हैव आकांक्षा। नमस्कार मैम। मैम आई एम आकांक्षा फ्रॉम केवी नरेला। थैंक यू फॉर टॉकिंग विद अस टुडे। मैम माय क्वेश्चन इज, यू मस्ट हैविंग हंड्रेड ऑफ मेमोरीज फ्रॉम योर चाइल्डहुड, स्कूल डेज एंड लाइफ आफ्टरवर्ड्स। वुड यू लाइक टू शेयर सम ऑफ योर बेस्ट मेमोरीज ड्यूरिंग द ईयर्स स्पेंड विद द ग्रेट मैस्ट्रो पंडित जसराज? थैंक यू मैम। अरे उनके साथ तो हर एक मोमेंट एक मेमोरी है, मैं क्या क्या शेयर करूं। मैं उनके साथ तो मैं अभी भी हूं, ऐसा नहीं, ड्यूरिंग द डेज नहीं, आई एम विथ हिम। वी ऑल आर, ऑल हिज डिसाइपल्स आर विथ हिम ऑल द टाइम। सो मैं वही पहला मोमेंट जब 1976 में मैं जब उनका गाना मैंने सुना था पहली बार, उससे पहले सुना रिकॉर्डिंग, पहली बार उनसे मिली और गाना मैं सुना उनका लाइव कोलकाता में महाजाति सदन में, तो ऐसा उतनी तब मैं भी छोटी थी, बट मुझे वो जो एक्सपीरियंस हुआ था, एक आपने सुना होगा जो विराट रूप का दर्शन होता है, मुझे उस गाने में, मुझे नहीं पता, पूरा मेरा शरीर रोमांचित था और बहुत अद्भुत उनकी आवाज़ की जो इफेक्ट था वो मैं आपको बता नहीं सकती। उस दिन उस मोमेंट पे मैंने क्या महसूस किया। फिर मैं उनके पास गई और उनको मैंने बताया कि मैं उनसे सीखना चाहती हूँ, मैं उनके डिसाइपल बनना चाहती हूँ। हाँ, एक कुछ प्रोसेस था, उसके बाद उन्होंने मुझे एक्सेप्ट किया, बट उसी दिन उन्होंने कहा कि आप कल आ जाना मेरे पास। वो मोमेंट मेरी जिंदगी को बदल दिया है, वो मोमेंट को मैं कभी भूल नहीं सकती। नेक्स्ट वी हैव आदित्रि मेहता। आदित्रि। Good evening, ma'am. I'm Aditya Mehta from Balbharti Public School, Noida. I extend a very warm welcome to you, ma'am. Thank you for interacting with us. My question to you is that today's new generation is either not exposed to the rich Indian culture and music, or they tend to neglect it. So, being an ambassador of Indian classical music, what do you suggest to promote our music among the new generation? Thank you, ma'am. के चलते ये आप कैसे कह सकते हो, कह ही नहीं सकते। स्पीक में के आप सब लोग देखिए कितने छोटे छोटे बच्चे सब बैठ के क्लासिकल म्यूजिक, ये रिच कल्चरल जो हेरिटेज है वो आप ही लोग लेके जाएंगे। आप लोग सब सुन रहे हो, हैं हो कि नहीं सब, तो ये सही तो नहीं। मेरे ये जो सब ऑनलाइन प्रोग्राम चल रहा है या जो मेरे गुरुजी की डॉटर दुर्गा जसराज जी की एक आर्ट एंड आर्टिस्ट कंपनी से वो प्रोग्राम्स करती हैं, उसमें 80% तो यंग स्टूडेंट्स होते हैं, यंग होते हैं, बच्चे होते हैं। तो ये तो बिल्कुल नहीं है कि कोई ना तो सुनना चाहते हैं और ना इसमें आना चाहते हैं, बिल्कुल नहीं। दे आर वेरी मच इनटू इट, दे आर लाइकिंग इट, एंड वो उनको सीखना भी है, उनको इसको आगे लेके जाना है, कोई चिंता नहीं है। स्पीक में की जो इट इज अ रेवोल्यूशन, उनकी जो मेन पर्पस इज दिस ओनली। तो ये स्पीक में के प्रोग्राम में बैठ के तो ये क्वेश्चन कैसे। हम आपके आपके शब्द हम लोगों की हौसला अफजाई करते हैं, स्पेशली हम लोग सुनाई नहीं दे रहा है।
यशिता मुझे सुनाई नहीं दे रहा। जी मैम, आपके शब्द हम लोगों की हौसला अफजाई करते हैं जो दिन से स्पीक मैके से जुड़े हुए हैं और यही कोशिश में लगे हुए हैं कि हर बच्चे तक पहुंच सके। प्लीज यशिता, आप देखो तो स्पीक मैके में सब सारे के सारे यंग है, आप लोग सब छोटे बच्चे हो। इस आप लोग अगर क्लासिकल म्यूजिक के प्रति आप लोगों की रुझान है और आप लोग ये काम कर रहे हो तो आप सोचो पूरी दुनिया में स्पीक मैके की चैप्टर्स है, पूरी दुनिया में इसका चल रहा है, हर रोज चल रहा है। बहुत ही बढ़िया, यंगस्टर्स बिल्कुल जुड़े हुए हैं और वो बिल्कुल क्लासिकल म्यूजिक रिच क्लासिकल। एक्चुअली पता है दूसरा कोई विधा जो आते हैं वो थोड़े दिन में चले जाते हैं, बट ये हमारे संस्कृति का धरोहर है, ये तो रहता ही है और इसकी पसंद लाइकिंग करने की जरूरत नहीं है, ये होता ही है। एक बार जो सुन ले वो फिर पूरी जिंदगी यही सुनेगा। अनुजा, अनुजा ओके, आई डोंट सी अनुजा हियर, सो वी विल मूव ऑन टू ओके अनुजा इज हियर। अनुजा आस्क योर क्वेश्चन। नमस्कार मैम, मैं अनुजा केंद्रीय विद्यालय नरेला से आपका स्वागत करती हूँ। मेरा प्रश्न आपसे ये है, आपने अपने स्कूल की पढ़ाई के साथ संगीत की पढ़ाई कैसे की और आपको पढ़ाई करने के बाद अभ्यास करने के लिए कितना समय मिल पाता था? धन्यवाद। बिल्कुल समय मिल पाता था, मेरे माता पिता मेरे पिताजी बहुत स्ट्रिक्ट थे, सुबह 4 बजे से बिठा देते थे बचपन से ही, वो मैंडेटरी था चाहे कुछ भी हो जाए तो भी हमको तो रियाज में तो बैठना ही है। वो एंड वो खुद लेके जाते थे मुझे मेरे गुरुजी के पास, सुनील दास जी के पास, बचपन की बात बता रही हूँ। उसके बाद धीरे धीरे तो वो आदत ही हो गई, एंड स्कूल की पढ़ाई तो थी, स्कूल की जो स्कूल का समय है वो एंड पढ़ाई होमवर्क वो सब करने के बाद जितना भी समय बचता था सिर्फ म्यूजिक म्यूजिक एंड म्यूजिक, तो आराम से बैलेंस होता था क्योंकि और कुछ नहीं था ना। आजकल के बच्चों को तो बहुत कुछ सीखना होता है, कहीं खेल कुछ सीखना होता है, कुछ जो भी क्या क्या और सब, डांस भी सीखना होता है और क्या क्या बोलते हैं जो भी, मतलब 5-1 क्लास से दूसरे क्लास दूसरे, ये ऐसा नहीं था उस जमाने में। तब हम सिर्फ पढ़ाई के लिए स्कूल जाते थे, कॉलेज जाते थे और गाना म्यूजिक एक ही चीज, तो बिल्कुल बैलेंस होता था। बिल्कुल म्यूजिक के लिए मेन मुख्य समय म्यूजिक के लिए बीतता था, बाकी पढ़ाई कोई एक दूसरे के आड़ में कभी नहीं आया, कभी भी नहीं। और एक बात बताऊं, पढ़ाई में एग्जाम्स के समय और ये सब में म्यूजिक अपना रियाज और म्यूजिक कुछ भी स्वर लगाना एक कॉन्सेंट्रेट करना वो पढ़ाई को हेल्प करता था, बहुत ज्यादा हेल्प करता था। यू विल नॉट बिलीव कि इवन एग्जाम के दिन में भी सुबह थोड़ी देर हम सुर लगा लेते थे तो कॉन्सेंट्रेशन हो जाता था एंड उसके बाद पढ़ाई में कोई प्रॉब्लम नहीं, वो मदद करती थी। थैंक यू मैम। अब हमारे पास है इंद्रानी मुखर्जी जो आपसे कुछ पूछेंगी। गुड इवनिंग मैम, I'm Indrani Mukherjee of Birla Vidya Niketan, New Delhi. We are honored to have you amongst us today. I'm actually learning Hindustani classical music, so I wanted to ask you, how can we expand our vocal range and improve our gayaki? आप अपने गुरुजी से पूछिए, जिनसे आप सीख रहे हैं, वो आपको बिल्कुल गाइड करेंगे, क्योंकि हर एक की वोकल कॉर्ड की स्थिति अलग है और आपकी आप कौन सी जगह पे है स्थिति में है। रियाज सबसे पहले तो रियाज तो करना है, मैं जनरली यही बात कह सकती हूँ, बाकी आप प्लीज़ अपना ये जो गाइडेंस है वो अपने गुरुजी से लीजिए, जिनसे सीख रहे हैं वो आपको जानते हैं, वो आपको आपकी गले की थ्रोइंग जानते हैं, आप कहाँ पे आपको ज़्यादा रियाज करनी चाहिए, कहाँ पे क्या वो करना चाहिए, ज़्यादा कम क्या है, वो सब वो जानते हैं। सो आप प्लीज अपने ओके मैम, थैंक यू गुरुजी से।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है सुनीता सूदन जी से. नहीं सुनाई दिया. नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है सुनीता सूदन जी से. गुड इवनिंग मैम. माई सेल्फ सुनीता सूदन, म्यूजिक टीचर इन DLDAV शालीमार बाग. मैम इट्स नाइस टू मीट यू. माई क्वेश्चन इज यू आर वन ऑफ द मोस्ट रिस्पेक्टेड एंड पॉपुलर इंडियन आर्टिस्ट ऑफ मॉडर्न एज, हैविंग कॉन्सर्ट्स अराउंड द ग्लोब. हाउ डू यू फाइंड द रिस्पॉन्स फ्रॉम योर फॉरन फैंस प्लीज. देखिए आप खुद म्यूजिक सिखाते हैं तो आपको ये अनुभव हुआ होगा. म्यूजिक तो यूनिवर्सल है, यूनिवर्सल लैंग्वेज है. तो आप कहीं भी गाओ, कहीं भी आप अपने देश में रहो या विदेश में रहो, ऑडियंस विदेश हो, विदेशी हो या मतलब भाषा जानने वाले हमारे देश के हो, कोई फर्क नहीं पड़ता. अच्छा म्यूजिक हो, सुर अच्छा लगे, बस सुर लगे तो सब वो म्यूजिक. हमारे लिए तो मेडिटेशन का माध्यम है, मेडिटेशन ही होता है, तभी जाके एक सुर लगता है. जैसे ध्यान इधर से उधर होता है तो सुर हिल जाता है. सो वो मैं बहुत डीप मेडिटेशन की बात है तो वो तो वो सामने वाले को पहुंचता ही है. तो कोई कहाँ की ऑडियंस है उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता है, सब इंजॉय करते हैं बहुत वो. और एक बात है, किसी जब कोई फॉरेन ऑडियंस आते हैं, जो नॉन इंडियन, मैं ऐसा कहूँ नॉन इंडियन ऑडियंस आते हैं, उनका उनका तो भाषा से वो नहीं है, वो जान के ही आते हैं कि वो व्हाट दे आर गेटिंग इनटू इट. एंड बहुत ध्यान लगा के वो सुनते हैं और मिनटों में वो इसमें समाधि में चले जाते हैं. मतलब समाधि इन द सेंस मेडिटेशन के उसमें स्टेट में चले जाते हैं. सो बहुत अप्रिशिएट. थैंक यू वेरी मच. This actually summarizes all the question that our students had. अब आखिर में बस एक सवाल, एक बात कहना चाहूंगी तृप्ति जी आपसे. आप जो आज इतने सारे दर्शक देख रहे हैं इस प्रोग्राम को, स्पिकमेके के कुछ से जुड़े बच्चे हैं, कुछ वॉलंटियर्स हैं, उन सबके लिए अगर कोई छोटा सा मैसेज देना चाहेंगी तो क्या होगा? मैं सबसे पहले तो मैं सबका बहुत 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 शुक्रिया करना चाहूंगी. बहुत ही बहुत थैंक्स. मैं ये भी कहना, मेरा एक्सपीरियंस मैं कहूँगी, मेरा पहला माइक की वो सिस्टम के साथ अगर मैं गा पाती तो वो थोड़ा सा मुझे हेल्प करता. मुझे वॉइस को थोड़ा मुझे लगा कि स्ट्रेन हो रहा है. और ये अकेले बैठ के नो तबला को, ये इलेक्ट्रॉनिक तबला को संभालना, तानपुरा संभालना, ये सामने ये कैमरा है उसको संभालना, बहुत मुश्किल काम है. बट आप लोगों ने ये आप लोगों की सहायता से, ये पिछले एक हफ्ते से हम एक दूसरे के टच में हैं, आप लोगों ने जितनी मदद मुझे की उसका मैं बहुत बहुत थैंक्स करती हूँ. उसकी वजह से ये मैं जो भी आज गा पाई वो हो पाया. मैं उम्मीद करती हूँ कि मैं आप मुझे और भी मौका देंगे. दूसरी बात, बहुत बहुत अहम बात है कि मैंने आज मेरे गाने से गुरु पूर्णिमा को मैंने डेडिकेट, मेरे गुरु जी को डेडिकेट किया. सो गुरु पूर्णिमा मनाने का अवसर दिया आप लोगों ने, ये मुझे बहुत बहुत मैं आभारी हूँ आपकी. आप लोगों के लिए ये काम करते जाइए, बस बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं. आपकी वजह से बाकी सब लोग इंस्पायर होते हैं, मतलब स्कूल के बच्चे, कॉलेज के बच्चे जो है वो इंस्पायर होते हैं एंड इस काम में आगे बढ़ते हैं. ये हमारा, जैसे मैंने पहले कहा कि धरोहर है, हमारे संस्कृति का धरोहर है. इसको बचाए रखना है, इसको इसको बहुत अच्छे से प्रिजर्व करना है, इस हेरिटेज को. इस काम में आप लोग जुड़े हुए हो, बहुत बहुत आप लोगों को बधाई और थैंक यू. छोटे मुंह से बड़ी बात बोलूं, छोटे मुंह से बड़ी बात बोलूंगी मैम, पर
हम आपको मौका नहीं देते, आप हमें मौका देते हैं सुनने का संगीत को आपके, और ये बहुत बड़ी बात है हमारे लिए और बहुत बड़ा अवसर है कि हम आपसे आज मिल पाए. थैंक यू फॉर कमिंग एंड जॉइनिंग अस, थैंक यू फॉर इंटरैक्टिंग विद अस, बहुत बहुत धन्यवाद. एंड आई एम श्योर ऑल दी स्कूल किड्स हियर. जी मुझे भी बहुत मजा आया, बट नेक्स्ट टाइम जब गाएंगे तो एक दो चीजें मुझे समझ आई है जो जिसका सुधार करेंगे, एंड ताकि और फ्लो रहे और रहे. आई होप ऑडियंस को जितने भी लोगों ने सुना उनको पसंद आया, और भूल चूक माफ करें प्लीज, क्योंकि इस तरह पहली बार गा रही हूँ. गुरुजी के साथ मैंने गाया है बट अकेले बैठ के, एकदम ही अकेले बैठ के ऐसा पहली बार गा रही हूँ, थोड़ा अजीब भी लगता है. पर इस मौके के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, अपॉर्चुनिटी के लिए रियली शुक्रिया, एंड मेरी तरफ से जय हो. योशिता सॉरी मैंने आपको बीच में काट दिया. आप बिल्कुल मैम, कोई बात नहीं, बिल्कुल कोई बात नहीं है, और बहुत बहुत धन्यवाद मैम, एंड वी विल बी फॉर्चुनेट टू हैव यू अगेन विद अस. सो विद दिस नोट लेट्स ऑल से अ वेरी goodbye to Tripti ma'am, and thank you for joining us. Bahut bahut dhanyawad. Thank you. Jai ho, jai ho. For all the Spikmeki viewers who are here with us, for our next program, I would like you to refresh your browser and join us again, for it will start shortly. Thank you. धन्यवाद सभी साथियों का. अपना अगला कार्यक्रम बस अब से कुछ ही समय में हम लोग शुरू करेंगे, और ये स्ट्रीम थोड़ी देर, लगभग 5 मिनट के बाद एक बार सभी लोग अपना ब्राउज़र रिफ्रेश कर उसको दोबारा से खोलने का कष्ट करें. और हमारे साथ होंगे विद्वान सिकिल गुरुचरण जी कर्नाटिक वोकल पे. तो अब से कुछ ही समय में आपसे मिलते हैं दोबारा. धन्यवाद.